दोस्तों, विराट कोहली को दुबई में एक मीटिंग खत्म करने के बाद उन्हें कुछ जरूरी काम के लिए लंदन जाना था, इसलिए उन्होंने फ्लाइट पकड़ी। पर अचानक फ्लाइट में क्रिस्टियानो रोनाल्डो भी आ गए। अपने बीच में दुनिया के सबसे महान फुटबॉलर रोनाल्डो को पाकर सब लोग डांस करने लगे। विराट कोहली चुपचाप बैठे रहे। रोनाल्डो ने सोचा, सब लोग मेरे साथ डांस करने को मरे जा रहे हैं, पर ये कौन है जो मेरी तरफ देखता भी नहीं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो विराट कोहली के पास गए और पूछा, भाई साहब तुम्हें क्या डांस नहीं आता? विराट कोहली ने कहा, मैं डांस करता नहीं करवाता हूँ, तुम जो डांस कर रहे हो वो भी मेरे लिए ही कर रहे हो। रोनाल्डो ने कहा, मैं किसी के लिए डांस नहीं करता, मैं अपनी मर्जी से ही इन लोगों के लिए डांस कर रहा था। विराट कोहली ने कहा, तुम गलत फहमी में जी रहे हो, जिस प्लेन में तुम डांस कर रहे हो वो भी मेरा प्राइवेट प्लेन है। अगर चाहते हो कि तुम सुरक्षित लंदन पहुंचो तो जब तक मैं इस कुर्सी पर बैठा हूं तब तक नाचते रहो।